Oh no! तुझे इसे उठा के ले जाना पड़ेगा। अरे डरो मत, मैं सिर्फ 150 किलो की हूँ। खत्म। ठीक है। अरे बाबा, जय महाराष्ट्र। मेरे से और नहीं हो रहा रे, मैं मर जाऊंगा। अरे मोटा हाथी, अभी तुझे मजा चखाती हूँ। चल क्या हुआ? अरे सर घूम रहा है, लगता है मैं और जी नहीं पाऊंगा। मुझे पहले से ही पता था तेरे से नहीं होगा। Women. All the bitches is my sons, but who's the daddy? I graduate with honors. Wake up to reality.